subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates. Today we have with us one of the greatest athletes India has ever seen, a man who did it all on track and field, an Olympic athlete and the first Arjuna awardee, Mr. Gurbachan Singh Randhawa. Welcome to the film, sir. And with him, we have Mr. Navdeep Singh Gill, an eminent sports writer and the author of Mr. Randhawa's biography in Punjabi, Urna Baz. A warm welcome to you too, sir. Thank you. Before we get on with the book, I think it's only fair to talk about the man himself, the subject, first. Sir, I read somewhere that there's an interesting story to how your coach, your mentor, figured out that you have a multidisciplinary talent in athletics, and that involves a badminton net. Is that true? If you can tell us more about it. It is absolutely true. In fact, that I feel embarrassed to repeat the same story more often. But I have to tell, as you have asked, we were playing volleyball, and I had gone to the hand pump to take water. And I don't know as to how, while going to the hand pump, there was a badminton net. And I just jumped over the net after having the water. When I was coming back, our that second master, Master Mukhtar Singh Randhawa, he called me. He said that, did you jump over the net? I was scared. I said that he will definitely beat. I told him lie. I said, I'm sorry, I didn't jump. He told me there's nothing to worry about. If you tell me if you have jumped, I will not take any action. But you have to show me once again that you can jump over the net. I said, I can keep on jumping through over the net. There's no problem as such. Once or twice I jumped over the net. And after that, I joined that volleyball game. But after 10 days or 15 days, we had our district Amritsar athletic championship. And he had sent my entry in high jump. And you will be surprised to know that I was first in my first appearance. And same year, I was first in that divisional tournament and as well as the interdivisional tournament in high jump. So that is how I started doing the high jump. And at that time, were you also doing the races and the throws? Not races. I started doing javelin much later, but I was not interested in races. But of course, that long jump and the triple jump I used to do, but not so good at that time. So, being a former athlete myself, although I was just a sprinter, just to imagine a person doing it all, the throws, the jumps, the races, just the concept of this is so baffling to comprehend. So the nature of training, I'm sure, must be so different for each and every event. So how did a typical day of training look like for you when you were training for multiple events at the same time? And what were those events? You know that it was in 1958. In 56-57, my first day to All India University, it was at Calcutta, but I had taken part only in high jump. But the next year, of course, I equaled the All India University record of high jump. But in the Punjab University Athletic Championship held at Chandigarh, I won 4-5 gold medal, and I was declared the best athlete of Punjab University at that time. And you can say the rest of Punjab University, because there was no other university, there was no Haryana, there was no Himachal. So it was a very good competition. And after that, I started doing javelin, triple jump, long jump. But for decathlon, you have to do pole vault and discus and shot. And I was not at all comfortable in these events, but I had to pick up. And during our heydays, we never had that training facility, no coach, nothing of the sort. You have to do at your own only. Was there any event which was your favorite or the least liked, maybe? I couldn't get you. I'm saying, was there any event among the events which you were training for which you liked the most or probably didn't like that No, much? That I liked almost all the events, because that hurdles I started in 58, but earlier I was doing long jump, high jump, javelin throw. But after the 1962 Asian Games, when I had developed some that shoulder and elbow problem, so I was left with no choice except to change to
hurdles only, 100 meter hurdles. And that was right before the Tokyo Olympics? Tokyo Olympic, because in fact that I was not a good sprinter, but my clearance, you can say that it was world-class clearance, because I had a lot of that agility, mobility and flexibility, which are the basic requirement for the 100 meter hurdles. Can you describe the days leading up to the final day when you finished fifth in the Olympics in just 14.09 seconds? Because at that time, we never knew what is the 14.09 second, because there was no electronic time during our day. But in the semi-final, that it was raining. We never had that synthetic track. It was a cinder track only. And temperature, it was 14 degrees Celsius at that time. And I could get the second place in the semi-final. And we had final after about 2 hours, 50 minutes. And temperature had come down to 13.4 seconds. Then, thanks God, that again I could do the 14.0 second. But now the people, they have converted the hand time into the electronic time. Now they say that it was equal to 14.09. And also, I think around the before semifinals, there was some exchange between you and your Pakistani opponent. Because my very good close friend of mine, Abdul Khalik, he was of course senior to me, much senior to me. He had been to 1956 Olympic. He won the gold medal in 1958 Asian Game, and he had won the gold medal in 1958 Commonwealth Games in 100 meter hurdle. Then we were together in 1962 Asian Game, and he told me before that, it was before the heat. He said, Sardar ji, saare tu sab de piche aayega. Main kya koi gal nahi. Dekh de ke kaun piche hoda, tu hona ke main hona. Anyhow, I was lucky that I could qualify as the best loser, and he was out. Then he, in a taunting way, he said, putra, aaj tera daab lag gaya hai. Kal semi-final mein, you will be the last. And he was astonished to see that I could get the second place. Then immediately he came to me, hugged me, and he took me to that the restroom, and he gave me light massage. But he did so much morale boosting. He said, now you are capable of winning a gold medal. Sardar ji, you must go and stand on the victory stand. And you are capable, I am sure that you will do it. And because we are friends, but I have got no regret, no remorse that I couldn't get that victory stand, because I never thought, not me only, none of the Indian, they had ever thought that any person will go to the final. I was the first Asian hurdler to be the Olympic finalist in 1964. Well, listening to all these achievements, a biography on you seems quite obvious. But I would like to know from you, Navdeep ji, ki why now? And especially your book written in Punjabi, which maybe the Punjab people will read and who are Punjabi language well-versed. But why in Punjabi and why now? First of all, Randhawa sir is the national hero. He is a property of not Punjab, is a whole nation. You right said, I want to write in English or Hindi. First of all, Punjabi is the mother tongue of our Randhawa sir, myself. We both belong to Punjab. In past time, if I discuss with any younger player, not aware records of Randhawa sir. Especially, sir belongs to Amritsar. Khalsa College Amritsar se study ki sir ne, Punjabi University Patiala ke sports advisor rahe. Younger generation ko unke bare mein nahi jata pata. To mere dimag mein tha bhi unke upar jo likha jaye Punjabi mein first biography likhi jabe. Sir se baat hui, outspoken lumpin ka unka ek draft likha tha unhone English mein. Lekin sir wants to also publish in Punjabi mother tongue. That's why we choose Punjabi. Secondly, रंधावा सर ने जो अचीवमेंट्स ली है ना, उनमें स्टोरी टेलिंग बहुत है. बुक राइटिंग की तरफ आप स्टोरी टेलिंग देखते हैं तो आपने ही बात की, जैसे पहले उन्होंने स्टार्ट की ऐसे बैडमिंटन नेट से लेकर पाकिस्तान की बात करके, इनके हर लाइफ के हर सेगमेंट में इनकी स्टोरीज़ है, तो वो स्टोरीज़ लोगों तक जानी चाहिए थी. स्पेशली पंजाब से एक बहुत स्मॉलर विलेज इन अमृतसर डिस्ट्रिक्ट नंगली, वहाँ से उठकर कैसे
ओलंपिक के मैप पे वर्ल्ड के फर्स्ट एशियन हर्डलर बने, बेस्ट एथलीट एशिया के बने, तो वो चीज़ घर घर तक जानी चाहिए थी। तो वही जैसे कहते हैं घर से आप शुरुआत करते हैं, तो मैंने घर से शुरुआत की है पंजाबी लैंग्वेज में, तो इसके बाद जरूर है प्लान कि इसको इंग्लिश और हिंदी में जरूर हम ट्रांसलेट करेंगे। तो हम मतलब बुक को इंग्लिश और हिंदी में भी पढ़ पाएंगे? डेफिनेटली, जैसे आप जैसे कुछ है रंधावा साहब के बहुत फ़ैन हैं, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक रंधावा सर हमारे हीरो हैं, तो हर एक के पास इनकी कहानी जानी चाहिए, हर लैंग्वेज में जानी चाहिए। तो स्टार्ट हमने पंजाबी से किया है, अब हिंदी और इंग्लिश में इसको जरूर करेंगे। I'm sure like people would be you know looking forward to read all these stories. तो जैसे आपने ये बायोग्राफी कवर किया है, ईजी नहीं होता है मतलब बायोग्राफी कवर करना, वो भी ऑफ अ लिविंग लेजेंड एंड, तो क्या कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस, क्या चैलेंजेस एंड ऑल दो आपके पास वो एक्सेस था कि आप सर से डायरेक्टली बात कर सके, बट जस्ट टू क्रॉस चेक एंड जस्ट टू टॉक टू अदर पीपल ऑल्सो, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? एक्सपीरियंस वंडरफुल रहा। फर्स्ट ऑफ मैं हेजिटेट कर रहा था स्टार्ट करने के लिए, बिकॉज हमारा एज गैप बहुत था, मैंने सर को कभी भागते नहीं देखा, खेलते नहीं देखा, सर के बारे सिर्फ सुना था या पढ़ा था। तो आप इनसे पहली बार मिले थे बुक के लिए? मैं उससे पहले सर को मिला था 2018 में, लेकिन मैं सर के बारे में सबसे 2000 में फर्स्ट राइटअप लिखा था, जो मेरे मेंटोर रहे ने प्रिंसिपल सरवन सिंह, उन्होंने फर्स्ट आर्टिकल लिखा था इनके बारे में 61 में, वो भी पंजाबी में आर्टिकल था मुड़के दा मोती, जब इन्होंने एशियन गेम्स में गोल्ड जीता था और कॉमनवेल्थ ओलंपिक्स में गए थे, तो मैं आर्टिकल पढ़ा हुआ था। फिर पंजाबी यूनिवर्सिटी के सर स्पोर्ट्स एडवाइज़र रहे, मैं पंजाबी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था, सर स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी में आते थे, ना सिर्फ सर एडवाइज़ करते थे, सर ग्राउंड में बच्चों को देख के खेलते थे। हमारे कॉलेज का एक स्टूडेंट था, उसने 100 मीटर में गोल्ड जीता, तो गोल्ड जीतने के बाद जैसे खुशी मनाने लगा ना, उसका टाइम 14 सेकंड था, तो सर उसके पास गए, अभी खुशी मनाने का टाइम नहीं है, अभी वर्ल्ड का रिकॉर्ड 9 समथिंग है और तू 14 पे है अभी, इसलिए ऐसी बातें मुझे इंस्पायर करती थी। वो सेकेंडली जब सर के पास स्टोरी करनी थी, सर के पास सबसे बड़ा रिकॉर्ड इनके पास बहुत था, हमारे स्पोर्ट्स पर्सन के साथ क्या प्रॉब्लम आती है, उनके पास खुद का अपना रिकॉर्ड नहीं होता। आज आप किसी रेसलर को मिले, किसी हॉकी प्लेयर को मिले, वो डाउटफुली कहेगा हमने 3 गोल किए या 4 गोल किए, रेसलर भी कोई बोल देगा, सर के पास विद इन सेकेंड ईच सेकेंड फीट इन हर चीज़ का रिकॉर्ड था, रिटन रिकॉर्ड था, जो मुझे ईजी रहा। फिर सर के बारे में जैसे स्टोरीज बहुत थी, सर के बारे में कहीं से मुझे कोई स्टोरी और पता लगती, ऐसी कोई इंसिडेंट हुआ, डिफरेंट स्टोरीज सर से पता लगी, फिर सर से मैंने क्रॉस वेरीफाई स्टोरीज़ की, क्योंकि इस बायोग्राफी में क्या था, मोस्टली जब फिक्शन लिखते हैं ना तो उसमें आप कुछ काल्पनिक चीज़ जोड़ देते हैं, लेकिन ये रियल स्टोरी थी, तो सर नहीं चाहते थे इसमें कोई भी वर्ड एक सेकेंड भी चेंज हो। जितनी जहाँ पोजीशन आई है, जहाँ जितनी सेकंड में मैं दौड़ा है, उसी एक पॉइंट भी सर आगे पीछे नहीं जाना चाहते थे, इसलिए एक्यूरेसी सर के पास बहुत थी। एक बायोग्राफी, रियल बायोग्राफी के लिए एक्यूरेसी आपको बहुत चाहिए, फैक्ट्स चाहिए, फिगर्स चाहिए, तो फैक्ट्स फिगर्स हर से मिलते रहे, स्टोरी टेलिंग बहुत थी, हर चैप्टर में स्टोरिंग थी, इनके बर्थ से लेकर कैसे ये टीन एज में ओलंपिक खेलने गए, कैसे ये घर से भागकर CRPF ज्वाइन की, कैसे इन्होंने अपने फादर का रिकॉर्ड तोड़ा, फिर कैसे इनकी फैमिली में 5 हर्डलर हुए हैं, फिर इनकी इन लॉज फैमिली में इन सभी प्लेयर्स, इनकी वाइफ प्लेयर थी, आगे इनका बेटा प्लेयर था, फिर कैसे पाकिस्तान प्लेयर्स के साथ इनके रिलेशन रहे हैं, उसके बाद एज प्लेयर को इनकी अचीवमेंट थी, फिर एज कोच, एज पुलिस अफसर, CRPF में सर ने प्रेजिडेंट पुलिस मेडल जीता, तो एज एडवाइज़र भी सर ने परफॉर्मेंस की, एक कॉलेज ड्रॉप आउट को कैसे PhD की डिग्री मिलती है, ये इंटरेस्टिंग फिगर था, इसलिए स्टोरी टेलिंग बहुत थी। तो मैं इसका क्रेडिट सर को ही दूंगा, क्योंकि एक साल हमें लगा पूरा इसके ऊपर काम करने के लिए, तो सर फैक्ट्स फिगर के बड़ा क्लियर थे, तो फैक्ट्स फिगर के ऊपरी बायोग्राफी लिखी जाती है, स्टोरी टेलिंग ऑलरेडी थी इनकी सर की स्टोरी में, इसलिए मुझे चैलेंज शुरू में लगा, लेकिन जब काम शुरू किया तो मैं इंजॉय करने लगा। जब सर कोई रात को बात बताते, मैं कि इसमें इंटरेस्टिंग चैप्टर बताता हूँ, सर की सिस्टर की मैरिज थी, तो तब पंजाब में कोई लाइट्स तो होती नहीं थी, तब दिल्ली से जहाँ से एक जनरेटर गया था तो लाइट चली थी, तो सर ने मुझको अर्ली मॉर्निंग 4:00 5:00 मैसेज किया, फिर 7:00 कॉल की, कहते आज मैं सुबह ही उठ खड़ा, तो मुझे लगा भी ये स्टोरी जानी चाहिए, तो इसमें चैप्टर है बड़ा अच्छा, उसमें आपको पंजाब का उस समय का सोशल इकोनॉमिकल सर पता लगेगा। सर की स्टोरी के साथ साथ पूरी इंडियन स्पोर्ट्स की हिस्ट्री जाती है, कैसे 56 में हमारी ओलंपिक्स में फुटबॉल हमारी 4th आई थी, अब ओलंपिक में हम खेलते नहीं फुटबॉल में, कैसे ओलंपिक्स में हमारा 60 में मेडल छूटा
हॉकी में गोल्ड, फिर 64 में गोल्ड आया हमारा, तो पूरी पूरी स्पोर्ट्स की हिस्ट्री भी ट्रैवल करती है, पंजाब का इकोनॉमिक सोशल स्टाइल जाता है। सर ने जब 62 में एशिया में गोल्ड जीता तो 5 गोल्ड 5 पंजाब के प्लेयर, उससे पहले 58 में पंजाब के जितने गोल्ड आए, पूरी पंजाब की हिस्ट्री भी साथ में ट्रैवल करती है। कैसे पंजाब ने एक समय आया, फिर डोपिंग के ऊपर सर ने काम किया, डोपिंग पैनल के चीफ रहे, उसमें कैसे इसने हार्ड डिसीजन लिए, फिर टोक्यो से शुरू हुई सी कहानी, टोक्यो में नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीता, तो बुक के समय सर ने मुझे बताया था अभी नीरज चोपड़ा में बहुत पोटेंशियल है, इसका मेडल आ सकता है, तो लकीली जब बुक कम्प्लीट हुई तो नीरज का गोल्ड भी आया, तो इसने नीरज में मैसेज दिया अपना। तो टोक्यो से टोक्यो तक की पूरी कहानी इसमें ट्रैवल की है, इसलिए सर का मैं बहुत साथ रहा मुझे, क्योंकि जब एक लिविंग लेजेंड के ऊपर लिखते होते हो तो आपको बहुत चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, कोई आप कोई चीज़ मिस ना कर दो। तो हाँ भाई, जैसे आपने कहा कि एक लिविंग लेजेंड पे लिखना बहुत, वो क्योंकि बहुत सारे फैंस हैं तो कोई चीज़ गलत हो जाना, कभी कभी लोग मिसइंटरप्रेट कर सकते हैं, गलतियाँ हो सकती हैं, तो कभी आपको वो डर नहीं था कि वॉट इफ़ कि कुछ गड़बड़ हो जाए या कुछ? डर था, लेकिन सर डर से पहले मुझे ना एक सर का एक इनके आउटस्पोकन जैसे ओलंपियन है ना, मैं इनके बोलता है ये लाइफ में भी आउटस्पोकन है, कोई मुझे फैक्ट्स एक दो साइड आगे पीछे लिखा जाता ना तो सर मॉर्निंग कॉल करके मुझे कॉल करते और सर की आवाज़ बता देती थी आज कोई गलती होगी, क्योंकि हर चैप्टर बाई चैप्टर हमने डिस्कस किया। कोविड का टाइम था, मैंने लॉकडाउन में घर में कुछ काम किया, मैं सर को व्हाट्सएप का चैप्टर कर देता था, सर व्हाट्सएप पे देखते चैप्टर, तो व्हाट्सएप चेक से सर की मॉर्निंग कॉल आती, जब इनका मूड खुश होता तो मुझे पता लग जाता, लेकिन यदि कोई फैक्ट रॉन्ग होता इनकी कॉल से फर्स्ट हैलो से पता लग जाता तभी कोई फैक्ट रॉन्ग लिखा गया, तो इसलिए सर फैक्ट करेक्ट करते रहे। इसमें एक जो बड़ी बात है, एक इंडियन स्पोर्ट्स का एक रियल फेस भी सर ने दिखाया है, एक पंजाब मिनिस्ट्री पे बहुत लोग काम करते हैं, इंडिया में एक मिनिस्ट्री बनी हुई है, मिल्खा सिंह की रेस वो फर्स्ट आ रहे थे, वे उन्होंने पीछे देखा वो फोर्थ हो गए, सर रोम ओलंपिक्स के आई विटनेस थे जब 60 में मिल्खा सिंह भागे 400 मीटर में, तो सर ने उस रेस के बारे में स्प्लिट वाइज 100 200 300 कौन कौन फर्स्ट सेकेंड थर्ड की टाइमिंग थी, तो सर ने वो करेक्ट की है। जो रियल फैक्ट्स के ऊपर काम करना चाहेगा तो सर के लिए ये बुक के वो चैप्टर रेफरेंस के लिए बहुत काम आएगा, अदरवाइज़ हमारे स्पोर्ट्स में मिस्ट्रीज बहुत होती है, ध्यानचंद के बारे में मिस्ट्री थी, उसकी मैग्नेट होता है उनकी हॉकी में, बॉल ऐसी होती है, पृथ्वीपाल ऐसे हिट लगाता था, कुछ र्यूमर्स होते हैं प्रवीण कुमार के बारे में, र्यूमर्स थे वो किसी जानवर को उठाकर फेंक देते थे, रेसलर के बारे में होते हैं भी चले जाते हैं, 10-10 लोगों की डाइट खा जाते हैं, लेकिन सर ने फैक्ट्स के ऊपर इतना काम किया है। सर और प्रद्युम्न सिंह एथलीट थे, इन्होंने जूस पिया बैंगलोर में, तो सर कहते हमने काफ़ी ग्लास जूस पिया, उन्होंने 15 ग्लास लिख दिया, सर कहते 15 हम पी नहीं सकते, 8 ग्लास जूस है। आपने अब बात की पाकिस्तान के एथलीट की, कैसे वो पाकिस्तान के एथलीट ने सर की मालिश की, मैंने लिख दिया 1 घंटा मालिश की, सर कहते 1 घंटा मालिश कौन करता है, 15-20 मिनट की मालिश होती है, ऐसे फैक्ट सर ने करेक्ट भी हमें कराए। तो आपको सब्जेक्ट के साथ साथ एडिटर भी मिल गए? बिल्कुल, एडिटर थे और साथ में प्रूफ रीडिंग भी की। ये सर का सबसे, मैं सर इज़ वेरी फाउंड ऑफ लिटरेचर, ही रीड बिटवीन द लाइंस ऑफ अमरता प्रीतम, जसवंत कमल, फेमस राइटर ऑफ पंजाब, पंजाबी साहित्य अकेडमी विनर राइटर्स। सर कोई लैंग्वेज में कोई स्पेलिंग मिस्टेक आप टाइपिंग करते होंगे, मैंने बुक टाइप की है, अदरवाइज पहले होता था बुक को हैंड रिटन करते हो, टाइप करते हो, प्रूफ रीडिंग करते हो, मैंने हैंड रिटन जब फ्लो में आप टाइप करते हो तो कोई स्पेलिंग मिस्टेक भी हो जाता है, तो मैंने सर को व्हाट्सएप करना चैप्टर, कोई स्पेल मिस्टेक भी सर मुझे करेक्ट करते थे, तो सर मुझे मेरे हर चीज़ सोर्सेस थे, एडिटर भी थे और प्रूफ रीडर भी थे। कोई ऐसा आप इंसिडेंट बताएंगे जो शायद लोगों को नहीं पता? ऑब्वियसली सर, मतलब क्योंकि लिविंग लेजेंड हैं, सब जानते हैं इनके बारे में, एक गूगल सर्च से सब सारे रिकॉर्ड्स आपको मिल सकते हैं, बट कोई ऐसी चीज़ जो आपने डिस्कवर की हो लिखने के दौरान जो कि शायद आम लोगों को नहीं पता? ऐसे बहुत से है, जब मैं फर्स्ट बुक के प्लान कर रहा था ना, सर ने मुझे एक दो इंसिडेंट बताए तो मुझे लगता था इस चैप्टर इसके ऊपर बुक आनी चाहिए, जब काम करने लगे, जैसे पहला इंसिडेंट है इनके बैडमिंटन के वाले में कैसे सर ने स्टार्ट की, एक सेकंड इंसिडेंट है जैवलिन कैसे सर फेंकते थे, वो आपने बोला स्प्रिंटर थ्रोअर एंड जंपर, ही इज़ रियल इन स्पिरिट, ही इज़ ऑलराउंडर थ्रीट इन रियल स्पिरिट, डेकैथलीट तो होता ही ऑलराउंडर है, लेकिन सर रियल स्पिरिट में ऑलराउंडर थे, जंप थ्रोअर में स्प्रिंट में। जैवलिन में क्या होता है, जब एक आप प्रैक्टिस करते हो तो आप थ्रो से फेंकते हो तो आगे से रिटर्न आपको फेंकी जाती है, रिटर्न वाला अच्छा नहीं होता, वो 2 टर्न्स में फेंकता है,
वो जब सर प्रैक्टिस कर रहे थे, सर की ड्यूटी थी रिटर्न करने के लिए, वो जो उनका बेस्ट जैवलिन थ्रो फेंक रहा था, सर ने उसको रिटर्न उससे ज़्यादा फेंक दी। मतलब मुझे वे इंसिडेंट अच्छा लगा, कैसे सर ने अपने फादर का रिकॉर्ड तोड़ा। फिर सर जब फर्स्ट टाइम खालसा कॉलेज में गए तो वहाँ का एक एथलीट था मन्ना सिंह, तो सर हर्डल देखने लगे तो उसने इनको पंजाबी में बोला, जे तू हर्डला करन लग जाएगा फिर हर कोई हर्डला करन लग जाएगा। उसका कहने का आजाद, आप हर्डल कर सकते तो कोई भी कर सकता है, तो सर के लिए चैलेंज था। तो फिर वो भी टाइम आया जब 64 में एशिया के फर्स्ट हर्डलर बने मन्ना सिंह, तो हम कोई नहीं जानते लेकिन गुरुबचन सिंह रंधावा को फिर हर कोई जानता है। फिर सर के जो CRPF के इंसिडेंट है वो कभी सामने नहीं आए थे। सर सेट 4 नेशनल रिकॉर्ड इन 2 डेज, दिस इज़ अ रियल अचीवमेंट इन ऑल जंपिंग थ्रोइंग एंड स्प्रिंटिंग एशिया बेस्ट थ्रीट, पद्मश्री, फर्स्ट अर्जुन अवार्डी। बट एज CRP ऑफिसर रिमार्केबल ट्रैक रिकॉर्ड ऑफ, ऐसे अरुणाचल प्रदेश में इनकी जॉब रही, कश्मीर में जॉब रही, वहाँ पे इंसिडेंट जो हुए उन इंसिडेंट को कैसे टैकल किया सर ने, अरुणाचल के बहुत इंसिडेंट इसमें हैं कैसे इंसिडेंट होते हैं। फिर सर का एक इनके फादर के साथ मनमुटाव हो जाता है, जब जो घर छोड़कर CRPF में कैसे भागते हैं, वो इंसिडेंट बड़ा अच्छा है। फिर कैसे इन्होंने नेशनल जब रिकॉर्ड तोड़ा, इनके फादर इनको मिलने आते हैं। फिर एक टाइम आता है सर का बेटा सर का रिकॉर्ड तोड़ता है। और इंटरेस्टिंग बात करूँ, सर की मैरिज जब हो रही थी तो सर के फादर इन लॉ को ये प्रॉब्लम थी भी लड़का ड्रॉप कॉलेज ड्रॉप आउट है। फिर ऐसा टाइम भी आया सर को PhD की डिग्री मिली। मतलब ऐसे इतने इंसिडेंट है ना, मतलब मैं फील कर रहा था मीन 50 साल से इनके बारे में क्यों नहीं लिखा गया। मीन इनकी तो हर बात में स्टोरी थी, लाइफ के हर सेगमेंट में, एज प्लेयर, एज कोच, एज एडमिनिस्ट्रेटर, एज फादर, एज हस्बैंड, तो इनके तो हर स्टोरी टेलिंग इतनी थी, तो स्टोरी टेलिंग को इतना किसी ने एक्सप्लोर क्यों नहीं किया। मैं अपने आप को लक्की मानता हूँ भी इसके ऊपर मैं काम कर सका। तो जैसे सर मतलब ही इज 82 ईयर्स ओल्ड, तो और कोई ऐसे इनके कंटेम्प्रेरी जिनसे आप बात कर पाए या जिनसे आप मिल पाए? कंटेम्प्रेरी में इनके प्रवीण से बहुत बात होती थी, जो जिनके भीम का जिन्होंने महाभारत के फेम है। तो एक पंजाब में है मेरे जैसे राइटर जैसे सरवन सिंह है, प्राम पंजाब के एक्स TGP है राजदीप सिंह गिल, वो सब फाउंड ऑफ सर की जब बुक रिलीज हुई थी उन्होंने सर के ऐसे हमें इंसिडेंट बताए भी, जब ऑल इंडिया पुलिस होती थी तो CRPF से सर होते थे तो पंजाब पुलिस की पूरी टीम होती थी, सर पूरी टीम के ऊपर अकेले बारी पड़ जाते थे। तो ऐसे इंसिडेंट बताए, क्योंकि जिन्होंने मुझे बुक लिखने के लिए सबसे मोटिवेट किया प्रोफेसर गुरुभजन सिंह गिल, इनके गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट है, नेटिव है, फर्स्ट टाइम इन्होंने ऑनर किया, उनके ब्रदर है सुखबंत सिंह गिल, बहुत से लोग मिले, राजा रणधीर सिंह जिन्होंने इनके ऊपर मैसेज भी लिखा है। सर ने 18 अक्टूबर को जब ओलंपिक्स में फाइनल दौड़ी तो राजा रणधीर सिंह की वो फर्स्ट ओलंपिक थी एज अ रिजर्व प्लेयर, तो उस दिन उनका बर्थडे था तो उन्होंने कैसे केक काटा, तो रणधीर सिंह जी ने कुछ बातें बताई। तो बहुत कंटेम्प्रेरी थे जिनसे मुझे इनकी बातें पता लगी। फिर पंजाबी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर है स्वरण सिंह बोपा रहे, जिन्होंने एक्स वाइस चांसलर जो इनके क्लासमेट थे, तो उन्होंने इनको एडवाइस उन्होंने कुछ ऐसी बातें बताई। पंजाब में जिससे भी मैं बात, मैंने आज देखते हैं आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, मैंने सोशल मीडिया का बहुत यूटिलाइज़ किया। मैंने एक दिन फेसबुक पे पोस्ट डाल दी, मैं सर के ऊपर बुक लिख रहा है, मुझे रेयर पिक चाहिए, मुझे खालसा कॉलेज से फ़ोन आ गया भी हमारे प्रिंसिपल के रूम में पिक लगी है, हमारे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट में पिक लगी है। तो मुझे जब मैं कोई पोस्ट डालता ना सर की, कोई मैं सर को इंटरव्यू करके गया तो मैंने कोई पोस्ट डालते फोटो डालनी, तो मुझे लोगों का फ़ोन आना भी यार उन्होंने ऐसा किया, उन्होंने जैसे मैं आपको बताया बरनाले वाला इंसिडेंट, ऐसे ये बहुत इंसिडेंट थे। पंजाबी यूनिवर्सिटी के दलवीर सिंह है, स्पोर्ट्स के फुटबॉल कोच थे, आजकल भी उनकी वाइफ डायरेक्टर स्पोर्ट्स है, वो ही इज़ आल्सो रंधावा, सर इज़ आल्सो रंधावा, फ्रॉम सेम एरिया बिलोंग करते हैं, उन्होंने बहुत चीज़ें बताई। तो इनके बारे में पंजाब में, इसलिए जो आप स्टार्टिंग में क्वेश्चन किया था ना, इसका आंसर यही है, जब इनका फेसबुक पे मैंने पोस्ट डाला तो पंजाब के लोग बड़े बहुत खुश हुए। एक वीरेंद्र सिंह बुल्लर है, उन्होंने इतना वेलकम किया भी इनके ऊपर जरूर बुक करनी चाहिए, इनके ऊपर हम पढ़ना चाहते हैं, अब बुक भी छपी है तो हर कोई चाहता है हम इनके बारे में पढ़े। पंजाब में मुझसे बहुत सी फीडबैक मिली। शेखर गुप्ता सर की मैंने इंटरव्यू देखी NDTV में, जो उनकी इंटरव्यू आई है वॉक द टॉक,
तो सर ने उसमें ऐसी बातें की, शेर गुप्ता सर ने, तो जब मैं ऐसी कोई डालता था, जितने भी स्पोर्ट्स के पंजाबी के राइटर है, इंग्लिश के राइटर है, जैसे हिंदू में है केपी मोहन सर ने इसमें मैसेज दिया, जी राधा रमन जी ने मैसेज दिया, तो हर कोई अंजू बॉबी जॉर्ज ने और पीटी उषा ने मैसेज दिया। बाकी रियली मैंने फर्स्ट टाइम देखा भी इतने स्पोर्ट्स पर्सन को इतना कोई प्यार करता है। आमतौर पर क्या होता है, स्पोर्ट्स में कंटेम्प्रेरी होते हैं, वो बताना नहीं चाहते किसी की अचीवमेंट, लेकिन हर कोई इनको हाईलाइट करना चाहता था। हर जफरी इकबाल ने इसमें मैसेज देता है, हॉकी के पद्मश्री है, इंडिया कैप्टन है, अजीत पाल सिंह जो अर्जुन अवार्डी पद्मश्री, उन्होंने मैसेज दिया, करतार सिंह जी ने मैसेज दिया, स्पोर्ट्स मिनिस्टर पंजाब के जो ओलंपियन प्रगट सिंह, उन्होंने बुक रिलीज की है, उन्होंने मैसेज दिया, तो हर कोई बहुत खुश हो रहा था। मैं फर्स्ट टाइम देख रहा था किसी के बारे में जब काम हो रहा है तो उसके कंटेम्प्रेरी, उसके जूनियर्स इतना खुश हो रहे थे उसके बारे में। मैं आपको बताऊँ, मैं अपनी फर्स्ट बुक 2005 में लिखी थी, ये मेरी सेवन्थ बुक है, उसमें पंजाब के एक लड़के के ऊपर मैं लिखा था, गुरप्रीत सिंह। गुरप्रीत सिंह ने सर का 37 ईयर के बाद रिकॉर्ड तोड़ा था, तो जब मैं उसको मिला था तो उसने मुझे फ़ोटो शो की थी जो उसमें बुक में मिल गई है, जब सर का रिकॉर्ड तोड़ा तो सर ने उसको हग करके कॉन्ग्रेचुलेट किया। ये स्पोर्ट्स में बहुत काम होता है, जो कि पुराना कोई आमतौर पर नया प्लेयर रिकॉर्ड तोड़ता है, पुराना प्लेयर उसको वेलकम करे, सर ने उसको ग्राउंड में जाकर वेलकम किया। ऐसी बहुत स्टोरी थी जो सर की मुझे अपील की, जो मिल्खा सिंह की रेस की मिस्ट्री है, एक कैसे जर्मन के ऑफिस में हिटलर के ऑफिस था उसमें एटलस था, सर के फादर मेजर टहल सिंह रंधावा वहाँ से लेकर आए जब वर्ल्ड वॉर में, तो फिर वह कैसे एटलस को सर ने पंजाबी यूनिवर्सिटी को डोनेट किया, आज पंजाबी यूनिवर्सिटी का जो एटलस है जो जर्मन वो सर ने डोनेट किया। तो ऐसे बहुत से इंसिडेंट्स हैं कि हर चैप्टर में कोई ना कोई मुझे नया इंसिडेंट लगा। आपने जैसे नीरज चोपड़ा की बात की, ही रिसेंटली वन द फर्स्ट ओलंपिक गोल्ड मेडल इन ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स, तो आपने जैसे उनसे बात की तो उनका क्या कहना था? वो बहुत खुश हुआ। पहले तो कहते बहुत बहुत बड़े, मैं आपको एक्चुअली वर्ड दूंगा, फर्स्ट टाइम मैं नीरज को पंजाब सिविल सेक्रेटरी जो हरियाणा है ना, उनके सेम बिल्डिंग सेम है प्रिंसेस सचिवालय है जो पंजाब और हरियाणा का सचिवालय में, वो हरियाणा के डीजीपी के साथ मिलने आए थे, तो मेरी लिफ्ट में मैं उनको मिला फर्स्ट टाइम। तो बाई लकली मेरे पास बुक का ना ड्राफ्ट था जो मैं लिख रहा था, जब मैं लिखता था मैं उसको ड्राफ्ट को हाथ में रखता था, मैं ऑफिस जा रहा था अपने, तो ड्राफ्ट हाथ में था। मैंने लिफ्ट में नीरज से बात की, मैं नीरज कॉन्ग्रेचुलेटेड, मैं नीरज को बोला मैं रंधावा साहब के ऊपर बुक का लिख रहा हूँ, ऐसे उसको बोला कि नहीं वो तो बहुत बड़े एथलीट थे, बहुत बड़े एथलीट थे उसके, ये फर्स्ट सेलेक्शन था। फिर नीरज को बोला मैं उसके मेरे मैं मैसेज चाहता हूँ, तो नीरज ने हैंड रिटन मैसेज अपना हिंदी में मुझे दिया, जिसको मैंने ट्रांसलेट करा है, तो हैंड रिटन मैसेज अपनी राइटिंग में भेजा। तो सर ने 64 में एक उम्मीद जगाई थी इंडियन के एथलीट्स में कि हम ओलंपिक्स में कुछ कर सकते हैं। उससे पहले एथलेटिक क्या होता था, हम पार्टिसिपेशन करने के लिए आते थे, मिल्खा सिंह फोर्थ आए, सर फिफ्थ आए, पीटी उषा फोर्थ आई, अंजू बॉबी जॉर्ज फाइनलिस्ट बनी। तो जो सर का अनफिनिश्ड ड्रीम था वो नीरज ने पूरा किया, तो नीरज को इस चीज़ के ऊपर ऑनर भी था और खुशी भी थी भी सर का अनफिनिश्ड ड्रीम टोक्यो का टोक्यो में पूरा हुआ है, इसलिए मैंने चैप्टर भी लिखा है टोक्यो से टोक्यो तक जो अनफिनिश्ड ड्रीम है। तो बुक की रिलीजिंग का टाइम भी लकीली वही था जब टोक्यो ओलंपिक्स में मेडल आया, इसलिए हम की थोड़ी बुक को डिले भी किया, बुक फरवरी मार्च में हमने कंप्लीट कर ली थी, लेकिन जब ओलंपिक्स आ रही थी थोड़ा ओलंपिक्स में हम बिजी हुए, तो लकीली ओलंपिक्स के बाद बुक आई है, तो वो टोक्यो टू टोक्यो का एक अनफिनिश्ड ड्रीम कैसे पूरा हुआ वो भी लिखा। जैसे आपने कहा कि बहुत ज़रूरी है कि जिसने इतना कुछ अचीव किया हो लाइफ में, आगे की जनरेशन्स को भी पढ़ना चाहिए, उनको पता होना चाहिए, तो लाइक थैंक गॉड दैट दिस बुक इज़ हियर एंड आई होप दैट इट इज़ रिलीज्ड इन इंग्लिश एंड हिंदी सो दैट इट कैन रीच मोर पीपल। डेफिनेटली, एंड लाइक यू सेड ही इज़ अ नेशनल हीरो, सो इट्स नॉट जस्ट पंजाब, ही बिलोंग्स टू इंडिया। सो बिफोर वी रैप अप, आई एम श्योर पीपल वुड वॉन्ट टू नो इफ यू हैव एनी वर्ड ऑफ एडवाइस फॉर द एस्पायरिंग एथलीट्स एंड ऑल्सो द यंग एथलीट्स ऑफ आर टाइम्स, नीरज चोपड़ा, हिमा दास एंड मेनी अदर्स, इफ़ यू हैव एनीथिंग टू से। Make you know that I am the chairman selection committee, Threat Transportation of India for the last 16 years. And I always tell to the sportsperson, not only the athletes, other players even, that there is no dearth of facilities, which is being provided by Sports Authority of India, Federation and the Ministry of Youth Affairs and Sports. And our sportsperson, they must train religiously, systematically, and bring glory to the nation. And their aim should be not only to qualify for the Olympics or the Asian or the Commonwealth game, they must make up a mind
that they have to give their career best performance in the international competition, not in the local competition. I think that's a wonderful note to end this conversation on. It was a pleasure to relive your journey. Mr. Shekhar Gupta ji, you are such a prominent and daring and honest person. And I have requested him that if he could get this book translated into English, and I'm sure that with his contacts and with his reputation, he will be able to do it soon. Sir ne tweet bhi kiya tha, Shekhar Gupta sir ne jab book likhi to sir ko main ek aur baat bataunga, jaise ki na Dangal book likhi thi Saurabh Duggal ne, wo sister jo hai apni, उसके ऊपर फोकट सिस्टर के ऊपर, उसको इंग्लिश में और हिंदी में भी हुआ, उसको मराठी में ट्रांसलेट भी किया. तो इंग्लिश और हिंदी के बाद यदि कोई किसी और रीज़न में, मराठी में, बंगला में, कन्नड़ में, क्योंकि मैंने आपको बोला सर कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक सभी लोगों के हीरो है, तो सर ने अचीवमेंट इंडिया के लिए ली है, तो अदर स्टेट की किसी लैंग्वेज में भी कोई ट्रांसलेट करे बड़ा हमें खुशी होगी, क्योंकि अपनी मदर टंग में पढ़ना चाहिए, ये भी हमारे लिए ऑनर की बात होगी. And thank you so much for writing this piece of, you know, like a very relevant and a much needed archive in Indian sports. It's very important, and thank you so much for that. And I hope, like you said, Keet is released in multiple languages. Yes, sir. Taki aur logo tak pahunche. Bilkul. And thank you so much, sir, for talking to us. My pleasure. Thank you. Thank you, sir.